अगर गलती से आपकी कार किसी गहरी नदी में गिर जाए तो ज्यादातर लोग तो यहीं निपट जाएंगे। लेकिन अगर आप बच जाओ तो कार का गेट ओपन करने का ट्राई मत करना, क्योंकि पानी का प्रेशर गेट ओपन होने ही नहीं देगा। ऐसे कंडीशन में किसी हेवी चीज से विंडो के कांच को तोड़कर सीधा चले आओ कृष्णा होटल पर, जहां आपको मिलेगी स्पेशल दाल बाफला बाटी। इसमें आपको उड़द चना दाल, तुअर दाल, गुजराती कड़ी, बाफला बाटी, स्पेशल लड्डू, छाछ,